हेलो गाइस, तो आप देख रहे हैं जी लाहौर का वेदर आज कितना मज़े का हुआ है। और अभी रिपोर्ट के मुताबिक गाइस आज सारा दिन जो है ना वो बारिश है। इवन कि ये पूरा वीक बारिश का है। आप देख रहे हैं जी कितनी ज़बरदस्त बारिश हो रही है। जितनी भी वो गर्मी थी वो सारी ख़त्म हो चुकी है गाइस। तो आप लोग बताएं कौन से सिटी से हैं, क्या आपकी सिटी में भी बारिश हो रही है? और मैं तो सुबह से बहुत तेज़ बारिश हो रही है। कमाल का वेदर हुआ है, वेरी नाइस।